थोड़ा हाई स्पीड में चेक कर लेते हैं कैसा आ रहा है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आ चुके हैं एक और न्यू वीडियो के साथ वापस से। तो कैसे आप सब, आई होप कि सब बढ़िया होंगे। तो भाई कैसा जा रहा है आप सबका 2025? आई होप कि सब सही होगा। एंड जैसा कि आप भाई थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है। जैसे कि भाई आप सबको पता है कि मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम जो बिगनर्स होते हैं, मैं भी था उनमें, बट अभी जो मैंने चीज़ की है ना, आप जो मेरे पिछले ब्लॉग में देख पा रहे होंगे कि मेरे विंड नॉइज़ बहुत कम आ रही है। ठीक है, विंड नॉइज़ और एक तो आवाज़ भी क्लियर हो चुकी है पहले से। अगर आप ओल्ड वीडियो उठा के देखोगे ना, मतलब उसमें इतनी नॉइज़ दिखेगी ना आपको। मेरी आवाज़, फर्स्ट ऑफ ऑल भाई मैं करता हूँ माइक लेविलियर का यूज। एंड अभी जो माइक चल रहे हैं, आप माउनो का भी परचेज़ कर सकते हो, जो माउनो का आता है AU 400। और अगर आपका बजट थोड़ा अच्छा है तो आप बोया M1 की तरफ जा सकते हो। और आपको मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो मैं माइक यूज़ करता हूँ लेविलियर का, मैं डाल दूंगा। तो अगर आपको भी मेरी तरह वीडियो में विंड नॉइज़ कम करना है और ऑडियो क्वालिटी अच्छी करनी है, तो भाई पहले तो आप अपना माइक देखो, उसके ऊपर जो ब्लैक वाला फोम आता है वो लगा हुआ होना चाहिए। ठीक है, तो उससे क्या होता है कि कई हद तक विंड नॉइज़ रिड्यूस हो जाती है। दूसरा जो है, आप माइक का पोजीशन कहाँ सेट करते हो। ठीक है, एक तो जो होता है कि डायरेक्ट मुंह के सामने सेट कर लिया, वो आपको नहीं करना है। मुंह के सामने सेट करोगे डायरेक्ट, तो जो भी आप बोलोगे ना, तो उसका मतलब आवाज़ आएगी उसके अंदर, तो वो विंड नॉइज़ आएगा। तो एक वो भी है कि आपको मुंह के सामने सेट नहीं करना है, आपको सेट करना है या तो आप राइट साइड में पैडिंग में, या तो लेफ्ट साइड के पैडिंग में, पैडिंग के अंदर सेट कर लेना है कुछ भी करके, या तो पैडिंग के बाहर साइड रख के माइक को, एंड लेफ्ट या राइट साइड में किसी तरफ थोड़ा अंदर दबा सकते हो। तो उससे क्या होगा, कई हद तक आपकी विंड नॉइज़ मतलब ऑलमोस्ट ख़त्म सी। आप ये देखो कि मैंने कहाँ सेट कर रखा है माइक की पोजीशन जो है मैंने यहाँ पे लगा रखा है। आपको या तो यहाँ पे लगाना है, नहीं तो फिर यहाँ बेस्ट पोजीशन। तो मैंने यहाँ कुछ माइक सेट कर रखा है, तो आप देख सकते हो कि विंड नॉइज़ नहीं आती है। पहले मैं क्या गलती करता था, माइक रखता था मुंह के सामने, तो उससे विंड नॉइज़ आती थी। और अभी मैं बहुत अपग्रेड कर लिया है, तो उस वजह से विंड नॉइज़ नहीं आ रही होगी। बेटर कंटेंट देने की कोशिश करेंगे ऐसे ही। सब्सक्राइब करके रख लेना जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को। एंड अभी जो है कि आपको तो थोड़ा हाई स्पीडिंग करके भी दिखाता हूँ कि मैं विंड नॉइज़ नहीं आती मेरी। 70 to 80 की स्पीड में चलाओगे ना भाई, तो विंड नॉइज़ नहीं आएगा। बाकी आप थोड़ा स्पीडिंग करोगे तो हल्का फुल्का आता है, बट उतना नहीं आएगा। तो अभी तो वाइज़र खुला करके जिसमें कर रहा हूँ ब्लॉगिंग, तो अभी मैं आपको वाइज़र बंद करके भी दिखाऊंगा कि कैसा क्या आता है आवाज़। तो आगे चलते हैं फिर। तो ये थोड़ा हाई स्पीड में चेक कर लेते हैं कैसा आ रहा है। आई होप की आवाज़ सही आ रही होगी। तो ये था कुछ लगभग 60 के आसपास स्पीड में। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आवाज़ कैसी आ रही थी। तो अभी वाइज़र बंद करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस अभी मैंने वाइज़र बंद कर रखा है, आवाज़ कैसी आ रही है आप देख सकते। और हाँ भाई, वीडियो डाल रहा हूँ कंटिन्यू, बट रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है यार। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो यार। मिलता हूँ किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।